हेलो फ्रेंड, मैं हूँ रवि। दोस्तों आज हम जानेंगे बेनाडिल कफ सिरप के बारे में। दोस्तों बेनाडिल कफ सिरप है। दोस्तों उससे पहले आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें। और दोस्तों ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। बेनाडिल कफ सिरप दोस्तों ये जो है आपका खांसी, सर्दी और गले में खराश के लिए फ़ायदेमंद है दोस्तों। ये दोस्तों इसके बारे में और कुछ जानते हैं। दोस्तों ये जो है आपका जैसे कि आम सर्दी हो गया, सर्दी की वजह से नाक से पानी आ रहा है या फिर आँख से पानी आ रहा है तो उसमें भी आपका बहुत राहत देता है। बार बार छींक आ रहा है तो उसमें बहुत राहत देता है दोस्तों। गले की खराश उसमें भी बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। खांसी के लिए आपका बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। आप इसके इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह से आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। 2 से 6 साल के बच्चे को 2.5 ml और 6 से 10 साल के बच्चे को आप 5 ml इसको सुबह शाम दे सकते हैं। और 12 साल के ऊपर के लोगों को इसे 10 ml सुबह शाम दिया जा सकता है। दोस्तों आप अपनी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दोस्तों ये जो है खांसी, सर्दी और गले की खराश के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है दोस्तों ये आपका 150 ml का पैकिंग है 90 रुपये। 150 ml का पैकिंग है 90 रुपये। इसका छोटा बड़ा सभी पैकेट में आता है, आपको आसानी से मिल जाएगा। किसी भी मेडिकल स्टोर पर, किसी भी दवा दुकान में आप जा कर के इसको आसानी से खरीद सकते हैं। दोस्तों धन्यवाद दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं। हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें।